दोस्तों इस आदमी के घर में टाइल्स बीच में से टूटी हुई थी जो दिखने में बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। तभी इस आदमी को टाइल्स खुद से ठीक करने का भूत सवार हो जाता है और पेंसिल लेकर टाइल्स में डिजाइन बनाने लगता है। और जब भी आदमी पेंसिल की मदद से डिजाइन बना लेता है तो उसे कटर मशीन से काटने लगता है। फिर इसे एक हथौड़ी की मदद से टाइल्स को छोटे छोटे भागों में तोड़ देता है। उसके बाद सारे टाइल्स के टुकड़े को उठाकर वहाँ पर पानी डालकर सीमेंट कुछ इस तरह से लगाने लगता है। फिर ये आदमी सीमेंट में टाइल्स को लगाता है, लेकिन उससे पहले ये भोलेनाथ जो भी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसका हर एक मनोकामना को पूरा कर देना। दोस्तों फाइनली ये आदमी एक एक टाइल्स के टुकड़े को जोड़कर एक शानदार डिजाइन बना देता है। लेकिन दोस्तों कमेंट में जय हिंद जरूर लिख देना।